हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल पर। आज मैं आप लोगों के लिए आंवले और आदि का हलवा लेकर के आई हूँ। यह सर्दियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसे आप 1 चम्मच खाइए और साथ में 1 कप गर्म दूध पीजिए। आपको सर्दी में किसी भी तरह से खांसी, सर्दी, जोड़ों में दर्द हो या घुटनों में दर्द नहीं होगा। बाल के लिए, स्किन के लिए, सभी चीज़ों के लिए बहुत ही हेल्दी और फ़ायदेमंद है दोस्तों। इसे आप बना के रखिए और ये 6 महीने तक, 8 महीने तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। भले आपके हलवे ख़त्म हो जाएंगे और इसे बना के फ्रिज में भी रख सकते हैं। अब मैंने सबसे पहले यहाँ पर मिश्री डाला है। मिश्री मैंने धागे वाली ली है और धागे वाली मिश्री नहीं हो तो आप चीनी डाल सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए मिश्री ही डालने का। और मिश्री में मैंने लगभग क्वार्टर कप पानी डाला है, जिससे कि हमारी मिश्री थोड़ी पिघल जाए। और मिश्री पिघलने तक हम लोग वेट करेंगे। साथ में ही मैंने आंवले को और जिंजर को, आंवला मैंने 500 ग्राम लिया था और जिंजर मैंने 200 ग्राम लिया था। दोनों को मैंने क्रश कर लिया दोस्तों, और क्रश करने के बाद मैंने रख लिया था। और अब मैं आप लोगों को दिखलाती हूँ। क्रश करने वाला मैं लास्ट में डाल दूँगी दोस्तों। वो वीडियो मुझसे स्लिप हो गया है। और अब देखिए, मैं अभी इसे पिघला रही हूँ। जब ये पिघल जाएंगे तो फिर मैं इसमें बाकी की चीज़ें डाल दूँगी दोस्तों। देखिए, मैं इसे अच्छी तरह से पिघला लूँगी। इसे पिघलाना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि मिश्री को पिघलने में थोड़ा टाइम लगता है। फ्रेंड्स, आप लोग जो कोई भी मेरे चैनल पर नए हो, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। साथ में बेल ज़रूर दबाइएगा, जिससे मेरे आने वाले रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों। देश या देश के बाहर से जो कोई भी मेरे चैनल को देख रहे हैं, आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। आज जो मेरे पुराने सब सब्सक्राइबर हैं, उनका भी प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बतलाइए कि आप लोग कहाँ से मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं। मेरे वीडियो इसी तरह के होते हैं, सीजनल और अच्छी तरह बने हुए। मैं चीज़ों को लाती हूँ जिसका मेडिसिनल वैल्यू भी है। देखिए, मैंने अब इसमें आंवले को और आदि को डाल दिया है इस सिरप में, और इसी के साथ मैं भूनूंगी जब तक कि सिरप पूरी अच्छी तरह से सूख ना जाए और हमारे आंवले और जो आदि है वो अच्छी तरह से भून ना जाए। और इसी में हमें भूनते रहना है दोस्तों। बाद में मैं ऊपर से घी डालूंगी, अभी पहले हमें इसी में पका लेते हुए भूनना है। जितना हमने पानी डाला था उतना इनफ थे। इसके अलावा सिरप में पानी नहीं डालिएगा। और देखिए, अब मैं आंवला को भूनना शुरू कर रही हूँ। इसके लिए मैंने फ्लेम को मीडियम रखा है। आंवले में भी वाटर कंटेंट होता है, इसलिए ज़्यादा मत डालिएगा पानी। हमें इसे तब तक चलाते हुए भूनना है जब तक कि हमारे आंवले का और आदि का पानी ना सूख जाए। इसमें मैं, देखिए, मैं 2 से 3 छोटी इलायची तोड़ के डाल रही हूँ। छोटी इलायची से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है दोस्तों। और अब देखिए, मुझे थोड़ी सी चीनी कम लगी और खटास ज़्यादा लगे, तो इसीलिए मैंने थोड़ा सा चीनी और डाला है। और इसी तरह से मैं भूनते हुए इसे पका लूँगी। बनाने में बहुत ही आसान है। ये ऐसे भी बच्चों को पूरी सर्दी के दौरान दीजिए, 1 चम्मच भर के, और साथ में 1 कप दूध दीजिए। अगर आप दूध नहीं पीते हैं, बड़ों को दे रहे हैं, तो साथ में चाय दे दीजिए। ये सर्दी, जुकाम, बुखार और किसी भी तरह के बीमारी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आंवला खाना भी डाइजेस्ट करता है दोस्तों। देखिए, अभी भी मैं भून रही हूँ। इसे लगभग मैंने 15 से 20 मिनट तक भुना था। और मैंने फ्लेम को मीडियम ही रखा था। इसमें भूनने में थोड़ा पेशेंस की ज़रूरत होती है फ्रेंड्स, और लगातार हाथ चलाते रहिएगा, जिससे कि ये नीचे बैठे नहीं। और थोड़ा मोटे तले के बर्तन को लीजिएगा। बहुत ही हेल्दी, साथ में टेस्टी भी है, बच्चों को भी पसंद आएगी। लास्ट में थोड़ा सा मैंने घी मिलाया था। घी मैंने 1.5 चम्मच मिलाया है फ्रेंड्स। देखिए, मेरे हलवा लगभग रेडी हो रहे हैं।
और अब देखिए हो गया है, मैं उसे उतार लूँगी दोस्तों। और इसे मैंने सर्व कर दिया, साथ में थोड़े मैंने बड़े वाले बादाम से सजा दिया है। आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ फ्रेंड्स कमेंट्स करके ज़रूर बतलाइएगा। पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा, और मेरे वीडियो को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा दोस्तों। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। टिल देन बाय बाय, टेक केयर फ्रेंड्स। मैं अभी वो वाला डाल दे रही हूँ